गर्दन ऊपर करना जरा, आने दो आने दो, खांसी आने दो। ऐसे ऊपर करके। ठीक है, अब नॉर्मल। हाँ जी, आप बताओ इस बच्चे के बारे में जो अभी इसको हमने 12 दिन पहले ट्रीटमेंट शुरू करा था, जो बहुत खांसी आ रही थी, तो अभी क्या हाल है आज? इसकी जो खांसी थी वो रुकती नहीं थी, कंटिन्यू चल रही थी। लेकिन जब आपके पास आई उसके बाद में अभी 12 दिन हुए ना? जी जी, अभी एकदम आराम हो गया उसको। तो अभी पिछले 2-3 दिन से क्या हाल है इसका? नहीं, अभी तो एकदम ओके हो गया। बेटा आप बताओ, अब तो नहीं आ रही ना? ठीक है, थैंक यू।